मुझे पीने का शौक नहीं, पीता हूँ गम भुलाने का। मुझे पीने का शौक नहीं, पीता हूँ गम भुलाने का। के परी नाटे भाई जमाया तो दारू तो यार बहुत चौचक लाए यार मजा आई गया नाटे भाई मजा आई गया। अरे सुखे भाई अबे ते बस इक्का घूट पिए हो, पूरा पियो तो मजा आएगा। कौन सा ब्रांड लाया हूँ मैं? अरे सुखे भाई अरे दारू नाटा है, एक दारू के नाम पे बदनाम ना कर। या अमृत भाई अमृत एक पीबे ना तो जिंदगी से ज्यादा जिंदगी जीबे। हम ही का देख ले हो सके। अरे हम 50-55 साल के हो गए लेकिन अबे बुढ़ापे पे कानून नाम नहीं हो। अरे नाटे भाई अगर तो हाथ संगत न पड़ा होत ना तो अब तो लोग हमारा राम नाम सत्य हो होत हो। नाटे भाई तुहिन तो हमारी जिंदगी है हो जिंदगी। अरे बड़े दिनों के बाद मिली है ये दारू ये दारू ये दारू। जा भाई नाटे भाई तू यार पात पात के गंधवाए यार। अरे सुखे लाल ये पाद नहीं है मेरा, ये प्राकृतिक वायु है वायु। ये जो पी रहा है ये दारू नहीं है, ये दर्द की दवा है दर्द की दवा। वाह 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 क्या शेर मारा है नाटे भाई मजा आ गया। अच्छा नाटे भाई एक चीज ये बतावा कि दारू के आविष्कार संरचना के करीस पहले आदमी आया नहीं कि दारू आया हो बतावा नाटे भाई। अरे क्या सुखे भाई, अरे दारू के आविष्कार तो नाटे भाई तोरे करे रहन नाटे भाई समझा। अरे सुखे भाई पहले इंग्लिश के नामो निशान नहीं रहन, पहले देसी चलते रहन प्योर महुआ के पूरा दारू एक जान ला वही बढ़िया बनावत रहे। आप तो शान देखी देखा साफ शान हमका बनावे लेकिन दुत्ता में दो से आ रहा है। हाँ तो सुखे भाई जितनी बनाई दारू हमारे रही है ना सारा दुनिया में वायरल है महुआ के। कईयों जगह के तो दुकान खोल के बैठ गए हो। तब तो नाटे भाई यार तू तो यार दारू के आजा हुआ हो। आजा नहीं आजा बाबू काका दादा सब हमारे यही के। सुखुआ हे सुखुआ अबे सारे कहाँ मर गए सारे तो का हेरत ही हम। अरे मोर माई बनवारी काका होता है और बहन देख लेंगे तो यार बउआ लीजिए हमने मेहरारू से बच्चा दी है तो बहुत पिलाई हुई हो हमारे घर में आज। अरे सुखे भाई डरते क्यों हो, नाटे भाई है यहाँ ना। अरे आने दो उनको भी पिला देंगे। अरे नहीं नाटे भाई नहीं, अरे बनवारी काका देख लेंगे तो यार बउआ हो जाए यार घर में यार बता दीजिए यार मेहरारू हमको बहुत मारी यार बहुत। अरे सुखे भाई यार तुम डरते हो, एक काम करो बोतल छुपा दो। अरे मोर माई अब का होए। अरे क्या यार सुखे भाई यार औरतों के जैसे रोता है यार। अच्छा चल सब बोतल छुपा दे दारू की। हो नाते भाई मुंबई से घर से आए यहाँ तो कुछ समझ में नहीं आता। और ही का है बहुत सन्न लागत है यार, दोनों ने बहुत चुप्पी मारी है। क्या बात है का बे नटवा हमरे अवता मान तोरे टीवी पकड़ ली खांसो कहे बे। अरे बनवारी भैया अब बैठा हो। अरे बस यही कमरों में बैठ के यार हम हमारे सुखे दोनों ने बैठ के गपशप करते हो। नट ससुर यहाँ गपशप करता है कि यहाँ महफिल जमाया है। क्या हो यहाँ जैसे दारू गंधात बा, दारू क्यों पियत रहन काहे? अरे बनवारी भैया यहाँ दारू नहीं हमारा पाद गंधात हो। हाँ सारे नटाऊ हमका बेवकूफ बनाता है। अरे पाते के गंध हाँ और दारू के गंध क्या हमका मालूम नहीं है? अरे नटाऊ हमें साथे बचपने से खेले कूदे हैं और पादे से के गंध और दारू के गंध हम पहचाने थे अच्छी तरह। अरे बनवारी भैया हम तो सेंट मार के आए ही वो दारू वाला, अरे कोबरा वाला एक सेंट आवत ना काला काला तो वही मारे रहे वो दारू जैसे गंधात है वही यार। बाकी दारू वारू वारू तो पियत नहीं बा। काबे सुखिया हमका बेवकूफ समझा था, सारे दारू का सेंट बताओ था। आज तो पक्का दोनों ने के मेहरारू से बताओ पक्का पिटवाओ हम।
अरे है, और सारे चखना भी रखे हैं, और वह सारे चुतरे के नीचे छुपा के रखे हैं। हमका चुतिया बनाता दाता ने तो दिन नटाओ की। अरे बनवारी काका का चुतिया बनाता है, चुतिया सारे हम बनब। बनवारी नाम है हमारा बनवारी। अरे बनवारी भैया, हम दारू उरू नहीं पियते हम सब हो। अरे बनवारी भैया का रहना तो खोखी खांसी आवत रहना, और वही बिना टानिक पियत रहे हो। हाँ भैया काका, औकार रहने की छेदी भैया मंगवा रहे टॉनिक, और वही सब ने पियत रहे। हाँ भैया, दारू नहीं पियत रहे, टॉनिक पियत रहे। हाँ औकार रहन, तबीयत नहीं ठीक रहे, बहुत खांसी आवत रहन। क्या बे सारे, अबे तो ठीक ठाक तो सब बोला ठालत रहा, जैसे मेहरारू का नाम ले सारे खांसी अलग हैं। अरे सही बनवारी भैया, हम सब यार खांसी आवत रहे और वह टॉनिक पीते रहे हो। कहो तू सब सही कहा था कि झूठ बोलता है? अरे बनवारी भैया सही बोलता है, रामदेव कसम से हम तोरे सड़वान की कसम खाता है, हम सही बोलते है। अरे यार सही में यार खसिया तो हमरो आवे लग यार। सही कहा नाटे भाई, यार हम फालतू तो सब पर झूठ इल्जाम लगाते है, शक करते है। हम का तो नहीं करक रहन हो तो सबके साथ है। अरे बनवारी भैया कोनो बात नहीं। कलिया यार वही छता पे बहरवा मच्छरदानी पे लगाए सोच रहे यार, और वही लागत हमका शीत पकड़ ली, सर्दी पकड़ ली। अरे राम हो। अरे यार बनवारी भैया जा यार, दवाई वही करवावा, ऐसे खांसी अच्छी बात ना है। अरे यार नाटे भाई का यार, हमें पास सोई दवाई पैसा थोड़ी है, और वही का यार नाटे भाई यार वही टनिक हम दे देता यार तो मजा आ जाता यार। अरे बनवारी भैया ये टनिक तोड़े बिना ठीक नहीं है, एक हमारे बिना डॉक्टर लिखे हैं। अरे बनवारी भैया वो टनिकवा तईस रहन खत्म हो हो। दसारे सुखे नहीं तो सारे हम दूरिये से देखत रहे, गाड़ी के नीचे तो टनिक छुपा के रखत रहा, हमसे झूठ बोलता है। सारे वही पिछवा गाड़ी के नीचे निकाल रखे हैं, निकाल सारे नहीं तो। अब सुखे ललवा निकाल के दे नहीं देता, नहीं सारे बवाल हो जाये। का नाटे भैया दे दी? अरे सारे देवा ना तो क्या करबा, दे दे सुखे ललवा, दे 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 दे। अरे सारे कभो कभो पैसा नहीं रहा हमारे पास, का तेरे पास पैसा नहीं रहा तो हम मदद तो नहीं करी है। हाँ सुखवा सही कहता है बनवारी, दे दे एक बोतल, दे दे एक टॉनिक दे दे। हाँ हाँ लाओ लाओ जल्दी लाओ। ला भैया बनवारी ला, मौज करा तू पिया। का हो इस खांसी के टॉनिक आटे, दारू रुत नाटे? अरे बनवारी भैया लैला, अरे बहुत बढ़िया टॉनिक बाटा, आयुर्वेदिक 72 किस्मों के जड़ी बूटी में मिली है। लैला पीला, एक पी ले बनवारी भैया ना, तो खांसी के साथ साथ तुहार दहियों में लग जाए, मोटाई जाबे। काहो नाटे सही कहा, अरे पहले कहने बताया यार, पहले क्या होता यदि ला एका लगावा, ऐसे का होई ना, एक शरीर के साथ साथ तुहार पाचन तंत्र ना एकदम मजबूत और ताकतवर हो जाये, जौने खाबा सब हजम। लावा हम फिर एक हम पी पहले अपन शरीर बनाए लिवटवा बजाए। हाँ भैया बनवारी एक पीबे ना तो तेरे शरीर में दही दाना में जो खाना खावे ना बहुत तेजी से लागी, बहुत जल्दी मोटाबा तू। यही जान लगी अगर एक पी ले एक महीना ना तो इतना शरीर में खून बड़बड़ाई जाये कि 4 आदमी से कुश्ती लड़ ना तो चाहे जस जीता। अरे नाटे भाई सही में कहा था, अरे सही में, अरे वाह। हाँ भैया एकदम 100% सही बोलते है, लगा तो देखा ताक तो यार नाटे भाई यार पक्का है का हम पिए। अब पिए के बाद खूब खून बनाओ के बाद का पैसा का पेट दो और खूब रुपया कमाओ। लेकिन बनवारी भैया एक बात जान ला, ये टॉनिक रात में काम करता है, रात में पी ले बया तो एकदम काम सही। अच्छा नटवा ये बताओ कि एक बार पी कि बार बार का पियम? अरे भैया अरे अबे नया हा तो रात में तो का शूट करी, ओके बाद जब आदत बन जाए तो चाहे जब पिया कौन दिक्कत नहीं, हर जगह शूट करी हर समय। अरे यार वो आदत तो बना ले नाटे यार, अरे ओके टेंशन न ला, बस खुनवा बना दे। हाँ ओके बाद फिर पैसे वैसे कमा ले थे तो बाद में पार्टी सार्टी करे हो, ढेर पैसा हो जाए तो। बहुत बहुत नाटे भाई बहुत बहुत धन्यवाद। जा हो बनवारी पिया मौज करा मस्त रहा। अरे चुलबुलो के माई, हे चुलबुलो के माई, कहाँ चुलबुलो के पप्पा कहाँ? अरे हेदी टॉनिक लाई है हमरे खांसी और बा। एक रख दे, एक रात में पियो। अरे अरे टॉनिक, अरे खांसी का टॉनिक। हाँ अरे पहली बार हम देखे रहे ना तो सोचे रहे दारू की बोतल लिया, लेकिन टॉनिक आटे ले जा, रख दे, जा चुलबुलो को रख दे। अरे चुलबुलो के पप्पा, अरे सही करा, अरे हमरे बहनियों के बहुत खांसी होता, हम तो उसे कहूँगी
होई का अच्छा कर लाई के दे दे अब हम हो पी ले और तू पी ले और सर ये जो पी ले और भैया अरे वीडियो ना कैसा लाग भैया वीडियो अगर तनको निक लगा हो भैया वीडियो का लाइक शेयर कमेंट जरूर करा और भैया चैनल पे भैया ये नया हो भैया चैनल का सब्सक्राइब करा हेदी ललके बटनिया दबाए के करिया के दा और जब भैया करिया हो जाए तो समझो सब्सक्राइब भैया ठीक है भैया और बेल आइकन दबावा ना भूला भैया तो फिर मिली तो भैया अगले नेक्स्ट वीडियो में कल 7:30 बजे भैया फिर मिलब हाँ नए जोड़ के साथ नए शोर के साथ ठीक है भैया तब तक के लिए भैया नमस्कार जय हिंद जय भारत।